दोस्तों, आज हम सीखने जा रहे हैं जीरो कंडीशनल सेंटेंसेस। सबसे पहले हम जानेंगे जीरो कंडीशनल सेंटेंसेस होता क्या है। जीरो कंडीशनल सेंटेंसेस एक्सप्रेस द जनरल ट्रूथ्स और फैक्ट्स वेयर द रिजल्ट विल ऑलवेज हैपन इफ द कंडीशन इज फुलफिल्ड। जीरो कंडीशनल वाक्यांश सामान्य सत्य और तथ्यों को व्यक्त करते हैं जहां परिणाम हमेशा होगा या होता है अगर शर्त पूरी होती है। हम कुछ उदाहरण के द्वारा इसे और भी बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। पहला एग्जाम्पल है, अगर आप बर्फ को गर्म करते हैं तो वह पिघल जाती है। इसे इंग्लिश में कहा जाता है इफ़ यू हीट आइस इट मेल्ट्स। इफ़ यू हीट आइस इट मेल्ट्स। अगर बारिश होती है तो सड़कें गीली हो जाती है। इसे इंग्लिश में कहा जाता है इफ़ इट रेन्स द स्ट्रीट गेट वेट। इफ़ इट रेन्स द स्ट्रीट गेट वेट। नेक्स्ट सेंटेंस है, यदि आप लाल और नीले रंग को मिलाते हैं तो आपको बैगनी रंग मिलता है। इसे इंग्लिश में कहा जाता है इफ़ यू मिक्स रेड एंड ब्लू यू गेट पर्पल। इफ़ यू मिक्स रेड एंड ब्लू यू गेट पर्पल। अगर आप पौधों को नियमित रूप से पानी देते हैं वे प्रफुल्लित होते हैं। इसे इंग्लिश में कहा जाता है इफ़ यू वाटर प्लांट्स रेगुलरली दे थ्राइव। इफ़ यू वाटर प्लांट्स रेगुलरली दे थ्राइव। यदि तापमान शून्य से नीचे चला जाता है तो पानी बर्फ में बदल जाता है। इफ़ द टेम्परेचर ड्रॉप्स बिलो फ्रीजिंग वाटर टर्न्स इनटू आइस। इफ़ द टेम्परेचर ड्रॉप्स बिलो फ्रीजिंग वाटर टर्न्स इनटू आइस। अगर आप बैलून पर दबाव डालते हैं तो वह फट जाता है। इफ़ यू अप्लाई प्रेशर टू ए बैलून इट पॉप्स। इफ़ यू अप्लाई प्रेशर टू ए बैलून इट्स पॉप्स। नेक्स्ट सेंटेंस है, अगर आप भोजन नहीं करते तो आपको भूख लगती है। इसे इंग्लिश में कहा जाता है इफ़ यू डोंट ईट यू गेट हंग्री। इफ़ यू डोंट ईट यू गेट हंग्री। नेक्स्ट सेंटेंस है, यदि आप लाइटें बंद कर देते हैं तो कमरे में अंधेरा हो जाता है। इसे इंग्लिश में कहा जाता है इफ़ यू टर्न ऑफ द लाइट्स द रूम गेट्स डार्क। इफ़ यू टर्न ऑफ द लाइट्स द रूम गेट्स डार्क। नेक्स्ट सेंटेंस है, यदि आप कॉफ़ी में चीनी मिलाते हैं तो इसका स्वाद मीठा हो जाता है। इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाता है इफ़ यू ऐड शुगर टू द कॉफ़ी इट टेस्टेड स्वीटर। इफ़ यू ऐड शुगर टू द कॉफ़ी इट टेस्टेड स्वीटर। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।